किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आपको दिखाई दे रहा होगा भाई, ये गन्ने से भरा हुआ एक टिपलर है जो कि भाई हमारे गांव वालों का ही है। तो रात छोड़ रहे होंगे ये पीछे, इसमें ज़्यादा वज़न हो गया। वज़न होने के कारण भाई पीछे की तरफ पलट गया है। तो मैंने कहा भाई हमें दे दो 500 रुपये, हम सही कर देंगे इसे ट्रैक्टर से। तो हमारे सेंटर पे जो गन्ने भरने वाला लोडर है भाई, उसको बुलाने गया। हजरत मुल्ला जी हैं जिनका ये टिपलर है। तो भाई दिखाते हैं आपको टिपलर को कैसे सीधा करा जाएगा। उसके द्वारा जो पंजा होता है, जो गन्ना लोड करता है ट्राले में, वो वाला ट्रैक्टर आ रहा है। बने रहिए वीडियो में भाई। देखो जी, पूरा ऊपर उठ गया। ये कंडीशन हो गई इसकी टिपलर की। ये बन गया जहाज, पूरा पीछे गिर गया।